इन सीक्रेट साउंड इफेक्ट्स का यूज करने के बाद तुम्हारी वीडियो को वायरल होने से कोई भी नहीं रुक सकता। ये साईफाई साउंड इफेक्ट्स तुमने सिर्फ प्रोफेशनल वीडियोस में ही सुने होंगे, पर ऐसे ही कई सारे साईफाई इफेक्ट्स का पैकेज में तुम्हें फ्री में देने वाला हूँ। सो दिस इज द डे 8 ऑफ हाउ टू ग्रो इंस्टाग्राम सीरीज, जिसमें अगर तुम नीचे कमेंट करते हो एसएफएक्स तो मैं ये साईफाई इफेक्ट्स का पूरा पैकेज तुम्हारे डीएम में सेंड कर दूंगा। पर मुझे फॉलो कर लेना वरना लिंक नहीं जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके सेव कर लेना वरना खो जाऊंगा।